अस्सलाम वालेकुम माय फ्रेंड, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर अनवार शाह एक बार फिर छोटी सी बात है चैनल में आप लोगों के साथ नए टॉपिक के साथ। आज का हमारा टॉपिक है नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, खांसी, फ्लू, कफ, फीवर। ये वीडियो का आगाज़ करते हैं। ये वो डिजीज़ हैं जो साल में 4 मरतबा होती हैं। वेदर के चेंज होने के साथ साथ ये हमें हमें फ्लू भी होता है, हमें फीवर भी होता है और खांसी वगैरह भी होती है। ये बीमारी जो मौसमी बीमारी होती है, इससे परेशान होने की ज़रूरत नहीं होती। ये खुद ब खुद भी ख़त्म हो जाती है। अगर ये खुद ब खुद ख़त्म ना हो, जिसका इम्यून सिस्टम थोड़ा सा वीक हो, अगर ये खुद ख़त्म नहीं होती तो इससे घबराने की कोई बात नहीं है। आप लोग जो है वो मेडिसिन इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मेडिसिन से आपकी कफ, फ्लू और फीवर जो है ये खत्म हो सकता है। गर्मी के मौसम में हीट स्ट्रोक की वजह से आप लोगों को फीवर हो सकता है। सर्दी में आपको सर्दी लगने की वजह से फीवर हो सकता है। जब स्प्रिंग सीजन आता है तो बाज़ लोगों को एलर्जी होती है, जिसकी वजह से वो फूल सूंघने से या कि परफ्यूम की खुशबू वगैरह से उन लोगों को सूंघने से उनको ज़ुकाम हो जाता है, खांसी होती है और हल्का सा फीवर भी हो जाता है। ये मौसमी बुखार होते हैं। ये मौसमी कफ है, ये मौसमी फ्लू वगैरह, इससे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैं आप लोगों को अब होम्योपैथिक में कफ, कोल्ड एंड फीवर की मेडिसिन आप लोगों को बताता हूं और इंशाल्लाह इस मेडिसिन से ज़रूर अफादा होगा और ये फौरी एक्शन करेगी। सबसे पहली मेडिसिन जो है, अगर आपको खुश्क खांसी आ रही है तो आपको पानी की प्यास ज़्यादा लगती है तो आप ब्रायोनिया 30 पोटेंसी में यूज़ कर सकते हैं। सुबह दोपहर शाम इसके आप 10-10 कतरे इस्तेमाल करें पानी में, एक घूंट पानी में डाल के। अगर आपको वेट खांसी है, अगर आपकी खांसी जो है वो बाहर नहीं निकल रही है, यहाँ पे आप महसूस करते हैं कि यहाँ पे आपका रेशा जमा हुआ है, तो आप जो है वो एंटम टाड 30 ये मेडिसिन इस्तेमाल कर सकते हैं। ये भी आप सुबह दोपहर शाम इसके 10-10 ड्रॉप्स ले सकते हैं पानी में डाल के। अगर आप लोगों को खांसी के साथ साथ आपका चेहरा सुर्ख हो जाता है, आंखें सुर्ख हो जाती हैं, तो आप मेडिसिन बेलाडोना यूज कर सकते हैं 30 पोटेंसी में। ये भी आप सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके गले में खराश है और खांसी है, बुखार है, तो फिर आरसी निकम एल्बा आप इस्तेमाल कर सकते हैं सुबह दोपहर शाम। ये भी 10-10 ड्रॉप्स आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप लोगों को खांसी भी है और आपके सीने में जलन भी हो रही है तो आप ब्रायोनिया, आर्सेनिकम, ये दोनों मेडिसिन को मिला के सुबह दोपहर शाम ये आप 10-10 कतरे इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे आपको आपका बुखार भी, फ्लू भी और ये फीवर भी ये जो है ये ठीक हो जाएगा। इसी तरह अगर आप लोगों को आप महसूस करते हैं कि आपके सीने में, आपके अंदर छाती में सोजिश है, तो आप लोग जो है वो बेलाडोना इस्तेमाल कर सकते हैं। बेलाडोना के साथ जो है आप एकोनाइट मेडिसिन इस्तेमाल कर सकते हैं। एकोनाइट मेडिसिन अगर आप इस्तेमाल करेंगे, ये फीवर के लिए भी, ये सर दर्द के लिए भी, ये जिस्म के दर्द के लिए भी आप लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये ट्रीटमेंट जो मैंने आप लोगों को बताई है, नज़ला, जुकाम, बुखार, खांसी, ये सिंपल जो बीमारी होती है, ये सिंपल जो लोगों को होती है मौसम की वजह से, मौसम के चेंज होने की वजह से ये नज़ला, जुकाम, बुखार, खांसी होता है। ये मैंने आप लोगों को इसकी मेडिसिन बताई है और इंशाल्लाह ये मेडिसिन आप लोग यूज़ करेंगे तो आपको अफादा होगा और आप लोग ठीक हो जाएंगे। और मैं आप लोगों को ये बात बताना चाहता हूँ कि मैं पिछली वीडियो में भी मैं आप लोगों को बता चुका हूं कि मैं वुमेन ऑफ द स्पेशल वुमेन ऑफ द डिजीज, औरतों की स्पेशल बीमारियां जो होती हैं, पोशीदा अमराज, मर्दाना कमजोरी, मर्दों की पोशीदा अमराज, स्किन डिजीजेज जो लड़कियों में होती हैं, चेहरे पे पिंपल्स वगैरह, चेहरा खराब होना, ये मेडिसिन भी इनकी भी वीडियोस बनाऊंगा, लेकिन इनकी वीडियो बनेगी लास्ट पे। तो अपना अगर किसी भाई ने, बहन ने अगर वीडियो सवाल करें, कमेंट्स बॉक्स में अपना सवाल लिखें और उसका जवाब मैं आप लोगों को रिप्लाई में दूंगा, मेडिसिन बताऊंगा। तो
ये टॉपिक्स जो हैं ये बाद में बनेंगे। तो इसके बाद जो मैं टॉपिक लेके आऊँगा वो मतलब किडनी टॉपिक भी हो सकता है, डाइजेस्टिव सिस्टम भी हो सकता है, ये नफ्राइटिस भी हो सकता है, गुर्दों में सोजिश वगैरह। तो कोई भी टॉपिक जो है वो जो रोज़मर्रा ज़िंदगी में जो लोगों को बीमारियां होती हैं, इसके रोज़ एक बीमारी लेके एक बीमारी पर डिस्कस करेंगे और उसका इलाज बताऊंगा, उसकी मेडिसिन बताऊंगा, उसकी ट्रीटमेंट आप लोगों को बताऊंगा। आप वो यूज़ कर सकते हैं, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। और बीमारियों के असबाब बताऊंगा कि ये बीमारी किस सबब की वजह से बनती है, इसके रीजंस क्या है, इस डिजीज़ की क्यों होती हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैंने किडनी पे बात करनी है, नेफ्राइटिस पे बात करनी है कि गुर्दों में सोजिश हो गई है, ये गुर्दे में सोजिश किस वजह से हुई है, क्यों हुई है, इसके असबाब बताऊंगा, फिर इसकी ट्रीटमेंट बताऊंगा। इसी तरह से फिर नेक्स्ट बाय नेक्स्ट अगर आप लोगों को किसी किस्म की कोई सवाल अगर आपके जहन में है, किसी भी बीमारी के मुतालिक अगर आप लोगों के जहन में सवाल है, क्रॉनिक बीमारी है, क्रॉनिक डिजीज है, पुरानी बीमारी है, आप लोग मुझे कमेंट्स बॉक्स में सवाल लिखें और मैं आपको रिप्लाई करूंगा। मैं आप लोगों को इसकी ट्रीटमेंट बताऊंगा। अगर कोई किसी बहन ने, किसी भाई ने अगर पोशीदा मराज के बारे में कोई सवाल पूछना है तो आपका नाम, आपका नंबर सेगा राज में रहेगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट्स कीजिए, सवाल कीजिएगा, मैं आप लोगों को जवाब दूंगा। आज के लिए सिंपल नज़ला, जुकाम, बुखार, खांसी की मेडिसिन मैंने आप लोगों को बताई है। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ, उस वक्त तक इजाज़त दें। वीडियो ज़रूर देखें, वीडियो पसंद आए वीडियो को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को बटन प्रेस करें, लाइक करें, कमेंट्स दें। उस वक्त तक, नई वीडियो तक आने तक आप लोगों से इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।